हेलो फ्रेंड्स, टेक्नो फैंस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक टाइम था जब लोग अपने मोबाइल फ़ोन में अपनी पसंद के रिंगटोन रखना पसंद करते थे, जैसे कोई गाने का रिंगटोन या कॉमेडी रिंगटोन, एनीथिंग। इसी प्रकार आज भी कई लोग अपने पसंद के रिंगटोन रखना पसंद करते हैं। लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम आती है उन स्मार्टफोन यूजर्स को जिनका ऑपरेटिंग सिस्टम स्टॉक एंड्रॉयड होता है। स्टॉक एंड्रॉयड में ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं होता है जिससे आप डायरेक्ट किसी भी ऑडियो फाइल को अपना रिंगटोन बना सके बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज़ किए। और अब मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन में किसी भी ऑडियो फाइल को रिंगटोन सेट कर सकते हैं बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज़ किए। सो लेट्स स्टार्ट। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपने मोबाइल के स्क्रीन में आ गए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक स्टॉक एंड्रॉयड है। हम सबसे पहले जाते हैं अपने साउंड्स में, फिर फ़ोन रिंगटोन में। आप यहाँ देख सकते हैं स्टॉक एंड्रॉयड में काफ़ी सारे रिंगटोन्स दिए गए हैं पहले से, लेकिन यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है कि आप एक्सटर्नल इसमें कोई भी रिंगटोन डाल सकते हैं। तो फिर अब हम देखते हैं कैसे हम इसमें कोई भी रिंगटोन डाल सकते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे अपने फाइल्स पे। यहाँ पे आप एक फ़ोल्डर क्रिएट करना होगा आपको रिंगटोन्स नाम का। तो मैं न्यू फोल्डर क्रिएट करता हूँ, रिंगटोन्स। ये फ़ोल्डर बनाने के बाद आप देख सकते हैं बन गया फ़ोल्डर। अब इसमें आप कोई भी गाना, रिंगटोन, कोई भी MP3 या वेब फाइल या AMR फाइल, कुछ भी आप इसमें कॉपी करके उसमें पेस्ट कर दीजिए। सिंपली कॉपी टू कैप्चर प्लस रिंगटोन्स, कॉपी। देखते हैं, हाँ कॉपी हो गया है संगो तेरे। ये हो गया हम लोग का सेट। हम लोग फिर से अब सेटिंग में जाएंगे। अब जाके साउंड्स, फ़ोन रिंगटोन। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप गाना आ गया। उसी तरह आप उसमें जो कुछ भी डालिएगा, कोई भी वेब फाइल या MP3 फाइल, कुछ भी, तो आपका ऑटोमेटिक इसमें लिस्ट पे आ जाएगा। अब इजीली उसको आप अलार्म सेट कर सकते हैं, कोई भी रिंगटोन। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और कुछ नया जानने को मिला तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप इस ट्रिक को अपने दोस्तों को भी बताना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स।